नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube चैनल हिंदीपीडिया में आज एक नए विषय के साथ चल रहे हैं। आज हम सभी सीखेंगे रसखान के सवैये। रसखान के सवैये कैसे पढ़ें। इससे पहले रसखान के बारे में जान लेते हैं कि रसखान का जन्म 1548 ईस्वी में हुआ माना जाता है। उनका मूल नाम सैयद इब्राहिम, जो परीक्षाओं में कई बार पूछा गया है। वे दिल्ली के आसपास के रहने वाले थे। ऐसी एक किंवदंती प्रसिद्ध है कि रसखान जी जब कृष्ण से मिलने चले हैं तो कृष्ण उनकी प्रतीक्षा कर रहे थे। रास्ते में जो दुख उन्होंने पाया, उस दुख को भगवान श्री कृष्ण अपने आप पहले से समझ रहे थे कि वो कितने विह्वल हैं, कितने भाव विह्वल हैं, जो मेरी प्रतीक्षा में निरंतर पैदल चले आ रहे हैं, कंटक गड़ रहे हैं, पैर में छाले पड़ गए हैं, नंगे पांव कृष्ण कृष्ण पुकारते रसखान जी चले आ रहे हैं। ऐसी अनन्य भक्ति देख करके भगवान श्री कृष्ण रसखान की प्रतीक्षा करते हुए मंदिर की सीढ़ियों पर बैठ गए और जब तक रसखान नहीं आए तब तक भगवान श्री कृष्ण उनकी प्रतीक्षा करते रहे। ऐसे अन्य भक्त को कौन नहीं चाहेगा। तो आइए आज पाठ करते हैं। पाठ में सीखते हैं कि रसखान के सवैये जो हैं कैसे पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मेरे साथ आप उच्चारण करेंगे। कैसे उच्चारण करना है, तो सवैया जो होता है ये छंद होता है। छंद को गाने के लिए आपको स्वर का उतार चढ़ाव पता होना चाहिए। चलिए एक एक पंक्ति को पढ़ते हैं और बार बार पढ़कर इसे अभ्यास करेंगे ताकि हम इसे याद करके कभी भी अच्छे से पढ़ पाएँ। चलिए शुरू करते हैं। मानुष हो तो वही रस खानी, बसो ब्रज गोकुल गाँव के ग्वारन। मानुष हो तो वही रस खानी, बसो ब्रज गोकुल गाँव के ग्वारन। जो पशु हो तो कहाँ बस मेरो, चरौनित नंद की धेनु मझारन। पाहन हो तो वही गिरी को जो कियो हरि छत्र पुरंदर धारन। जो खग हो तो बसेरो करो मेली, कालिंदी कूल कदम्ब की डारन। एक बार पुनः करेंगे ताकि आपको इसका अभ्यास हो जाए। मानुष हो तो वही रस खानी, बसो ब्रज गोकुल गाँव के ग्वारन। आप जानते हैं संगीत जब आप सीखते हैं तो संगीत में एक एक वर्ण को कैसे बोलना है, तो वर्ण को आप लंबे समय तक बोलने का अभ्यास करें, तब आपका राग अच्छा बनेगा। जैसे मानुष हो तो वही रस खानी, बसो ब्रज गोकुल गाँव के ग्वारन। अब इसको मैंने बहुत लंबा खींचा है, तो इस तरह से आप देखिए लंबा ले जाने पर आपका राग अपने आप आने लगता है। फिर अपने अनुसार इसको लय में ढाल लेंगे। दूसरी पंक्ति देखते हैं। जो पशु हूँ तो कहाँ बस मेरो, चरौनित नंद की धेनु मझारन। पाहन हो तो वही गिरी को जो कियो हरि छत्र पुरंदर धारन। जो खग हो तो बसेरो करो मेली, कालिंदी कूल कदम्ब की डारन। इस तरह से चलिए दूसरे छंद को पढ़ते हैं। या लकुटी अरु कामरिया पर, राजती हूँ पुर को तजी डारो। आठों सिद्धि नव निधि के सुख, नंद की गाय चराई बिसारो। आगे देखते हैं। आठों सिद्धि नवो निधि के सुख, नंद की गाय चराई बिसारो। रस खान कबो इन आखिन सो, ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारो।
कोटिक एकल धौत के धाम, करील के कुंजन ऊपर वारों। इसको फिर से देख सकते हैं, लंबा लेकर चलेंगे, स्वर को लंबा खींचेंगे। या लकुटी अरु कामरिया पर, राजती हूँ पुर को तजी डारों। आठों सिद्धि नवो निधि के सुख, नंद की गाय चराई बिसारों। रस खान कबौ इन आखिन सो, ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारों। कोटिक एकल धौत के धाम, करील के कुंजन ऊपर वारों। इस तरह से पढ़ेंगे तो आप पढ़ना सीख लेंगे तो बहुत ही अच्छा याद हो जाएगा आपको। अब तीसरे अगर छंद की बात करें तो तीसरे छंद में गोपियाँ जो है कृष्ण का स्वांग रचना चाहती हैं, कृष्ण के स्वांग को खुद से बनाना चाहती हैं, कृष्ण जैसा रूप अपने आप पर धारण करना चाहती हैं। तो यहाँ देखिए, मोर पखासिर ऊपर रखी हों, गुंजे की माल गरे पहिरोंगी। तो कह रही हैं, पंक्ति फिर से देखें, मोर पखासिर ऊपर रखी हों, गुंजे की माल गरे पहिरोंगी। ओढ़ी पीताम्बर लैल कुटी बन, गोधन ग्वारन संग फिरोंगी। भाव तो ओहि मेरो रस खान सो, तेरे कहे सब स्वांग करोंगी। या मुरली मुरली धर की, अधरान धरी अधरान धरोंगी। फिर से देखेंगे, या मुरली मुरली धर की, अधरान धरी अधरान धरोंगी। कानन दय अंगुरी रही बो जब, मुरली धुनी मंद बजई हैं। मोहिनी तानन सोरस खानी, आटा चढ़ी गोधन गई हैं तो गई हैं। तेरी कहो सिगरे ब्रज लोगनी, काली को कितनो समझई हैं। माई रिवा मुख की मुस्कानी, सम्हारी न जई हैं न जई हैं न जई हैं। फिर से देखेंगे, तेरी कहो सिगरे ब्रज लोगनी, काली को कितनो समझई हैं। माई रिवा मुख की मुस्कानी, सम्हारी न जई हैं न जई हैं न जई हैं। इस तरह से आप एक राग बना सकते हैं कि छंद को किस तरह से पढ़ना है। आपका यह जो प्रश्न था हमारे लिए अति महत्वपूर्ण था, तो मैंने आपको परिचय दिया है, पढ़ना सिखाया है। आप छंद पढ़ेंगे तो अगले वीडियो में हम इसके भावार्थ लेकर प्रस्तुत होंगे और इस पाठ के अभ्यास कार्य भी लेकर प्रस्तुत होंगे। तो आप मेरे साथ बने रहिए। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।